हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एंड पीस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है मधु कार्की और मैं आपका स्वागत करता हूं एक और टेक फील्ड एपिसोड में। तो फिर से आज कुछ नहीं है, हमारे पास एक छोटा सा मग है जिसमें मैं अभी कॉफी पी रहा था, लैपटॉप रखा हुआ। आप बोलोगे यार आज फिर से सब कुछ सुनसान है, तो भाई सुनसान नहीं है। आज भी हम एक और चैलेंज लेकर आए हैं। आज फिर से हम एंड पीसी के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको फिर से चैलेंज करेंगे। तो अब इस सीरीज के अंदर जो ये आज का पीसी बिल्ड है, इसके अंदर हम कौन सा हार्डवेयर यूज करने वाले हैं। और हर हार्डवेयर जो पूरी मशीन होती है, सबसे महंगी जो चीजें होती है वो होती है ग्राफिक कार्ड और प्रोसेसर। तो इन चीजों से आपकी मुलाकात करा देते हैं। तो प्रोसेसर आने वाला है, दिस इज Ryzen 7 3700X। बेस क्लॉक इसकी 3.6 GHz है, बूस्ट क्लॉक इसकी 4.4 GHz है। इसका जो TDP है वो है 65 वॉट। अगर आप बात करना चाहोगे इसकी कैशे की, तो 36 MB का कैश मिलता है और आज भी ये प्रोसेसर A1 है। सो ग्राफिक कार्ड भी बना लेते हैं। अब देख ही सकते हैं, दिस इज ब्यूटीफुल, दिस इज गेमिंग X-Trio RTX 3070। अब वी ऑल नो दैट व्हेन 3070 गॉट लॉन्च, हवा में रूमर्स थी कि भाई जो परफॉर्मेंस 3070 की है वो 2080 Ti को मैचअप करती है या तो बीट कर रही है। अब 2080 Ti 2018 में निकला था 1,20,000 का, और अगर आप इसको कंपैरिजन करेंगे तो ऑलमोस्ट इसके 50% पे है 2080 Ti की। मतलब अगर वो 1,20,000 का है, देन आपको मैक्सिमम मेरे ख्याल से इंडियन मार्केट पे 55-60 और उसके परफॉर्मेंस के बराबर की परफॉर्मेंस, इट्स अ बिग थिंग। सो मेरे हिसाब से अगर कोई भी आज के टाइम पे एक अच्छा जीपीयू ढूंढ रहा है बजट के अंदर एंड ही वांट्स सम फ्लैगशिप परफॉर्मेंस, आई थिंक दैट पर्सन शुड गो फॉर 3070। तो हमने बात कर ली सीपीयू और जीपीयू पे। ऑब्वियसली बात है, मशीन की ये मतलब कहते हैं राम लखन, अगर ये दिमाग है तो ग्राफिक कार्ड दिल है, तो इनके तो हमेशा बात होती है। बट बाकी की जो हार्डवेयर है वो भी काफी जरूरी होते हैं। तो मदरबोर्ड के बारे में बात कर लेते हैं। मदरबोर्ड है यहाँ पर B550 ProVDS वाईफाई, इसके अंदर वाईफाई सपोर्ट है। इसका जो M2 है उसके ऊपर आपको एक थर्मल लेयरिंग मिलती है जो आपकी M2 को काफी अच्छे थर्मल्स में रखती है। साथ साथ ये आपका ड्यूल चैनल सपोर्ट करती है। मल्टी कोर प्रोसेसर से बहुत बढ़िया मदरबोर्ड है और बजट के अंदर तो ये शानदार है। अगर आप बात करेंगे यहाँ पे पावर सप्लाई की, देन हमने 850 वॉट यूज करी है। 850 के अंदर हम 3090 जैसा कार्ड भी चला सकते हैं, बट वी जस्ट वांटेड टू बी लिटिल श्योर, और हमेशा एक हेड स्पेस रखना बहुत जरूरी रहता है यहाँ पर। कूलर में हमने यूज किया Gamix L240 8GB। आज के टाइम पे आपको पता है कि जो लिक्विड कूलर्स है उनकी प्राइसिंग इतनी ज्यादा कम हो चुकी है एंड अफोर्डेबल प्राइसेस में आपको अच्छे परफॉर्मेंस मिलना, और डीप कूल के लिए खासकर डीप कूल की Gamix सीरीज होगी, कैसल सीरीज होगी, सब कुछ ऑन पॉइंट डिलीवर किया है आज तक। एंड रैम के लिए हमने यूज किया 16GB की दो स्टिक, 3200 मेगा Trident Z G-Skill की तरफ से। मतलब एलिगेंट क्लासी लुक अगर कोई रैम देती है, देन आई बिलीव G-Skill उसमें सबसे ऊपर वाले स्पॉट पे रहती है। तो हमारा हार्डवेयर बिल्कुल तैयार है। अभी आपको एक बार कैबिनेट पूरा पीसी बन जाए तो आपको कैबिनेट की भी दर्शन कराता हूँ कि कैसा लग रहा है हमारा ये पीसी, और उस पर फिर बेंचमार्क वगैरह करेंगे, गेम चलाएंगे, देखते हैं कि ये जो 3700X है इसकी जुगलबंदी कैसी हो रही है 3070 के साथ। जैसे बोला था मैंने
कि भाई ऐसा कोई सा गेम नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो ये पीसी नहीं उठा सकता। थोड़ा सा टेक्निकल बता देता हूँ। वॉर ऑफ लीजेंड प्लस साइबरपंक, ये ऐसी गेम्स हैं जो जीपीयू का धोबी पछाड़ कर देती है, बिल्कुल फ्लैश कर देती है। इतना क्या आप देखेंगे 98% लोड पे, 99% लोड पे, मतलब 100% जीपीयू यूजेज हो रहा है, बट फ्रेम्स ड्रॉप नहीं हो रहे। अगर आपको सोलो नर्सिंग सीरीज पसंद है तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं, क्वेरी हो तो हमारे सोशल हैंडल पे पूछिए। और आपको ऐसा पीसी चाहिए, कैसा भी पीसी चाहिए, आपको आपके बजट में आपका ड्रीम पीसी दिलाना, एंड पीसी की दिलाना। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, अपने चाचा मामा का सबके साथ करो शेयर। दिखाओ यार कि इतना क्रेजी बिल्ड बनाया हमने, ठीक है। और हमें बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको और कैसे टाइप की वीडियो देखना पसंद है। आपको टिपिकल जीपीयूज में जाना है, आपको टिप्स एंड ट्रिक्स में जाना है, कुछ भी चाहिए हो, लाइक आस्क फॉर एनीथिंग। अगर हमारे बस की हुई, हमारी क्षमता में, वो हम जरूर करेंगे आपको, बिकॉज एंड ऑफ द डे इट्स ऑल फॉर द कम्युनिटी। तो अब अगले एपिसोड में मिलेंगे, तब तक के लिए ईट, स्लीप एंड पीसी रिपीट।